तो है गाइस, तो वेलकम टू जलसा टीवी। तो गाइस, जो बात आप देख पा रही है, इसका एज है 27 डेज। और बात को अचानक सर्दी लग गया। इसके पहले 3 दिन पहले इसको जेंडा किया हुआ है 0.2 करके। तो आज देखते हैं, तो थोड़ा कम हुआ है सर्दी, लेकिन आज दूसरा मेडिसिन दे दिया है जो एल्वीमिंट के है। मेडिसिन एक 5 लीटर वाटर में 1 लीटर करके है, 1 ml करके, सॉरी 1 ml करके। तो गाइस देखते हैं क्या